मारियो और इसका भाई आज काफी जल्दी में थे क्योंकि इनको आज अपने एक पहले ग्राहक के घर जाना था। वहाँ पहुंचकर जैसे ही ये दोनों घर के अंदर घुसते हैं तो वहाँ की शान और शौकत देखकर हैरान ही रह जाते हैं। लेकिन इसी बीच मारियो के भाई लियूजी से चलते चलते उनके कुत्ते की हड्डी टूट जाती है, जिसे देख के कुत्ता काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है। मारियो ने अपने भाई लियूजी के साथ नलकार का काम शुरू किया था और आज ये अपने पहले ग्राहक के घर इनके सिंक का पाइप ठीक करने आए थे। ये पाइप ठीक कर तो देते हैं लेकिन तभी यहाँ पर वही कुत्ता अपनी हड्डी का बदला लेने आ जाता है। वो इन दोनों भाइयों के साथ भयंकर लड़ाई कर देता है और इसी बीच मारियो सिंक के ऊपर गिर जाता है, जिससे सिंक के पाइप की बुरी हालत हो जाती है। और जब ग्राहक और उसकी पत्नी अंदर आते हैं तो वे सारे स्नान घर की बुरी हालत और अपने कुत्ते को झकोला खाते देख दंग रह जाते हैं।